दूर दूर से टूरिस्ट अपनी स्किन को मक्खन जैसा चिकना बनाने के लिए कोलंबिया में स्थित इस वॉल्केनिक मड पूल में बाथ लेने आते हैं। यहाँ मसाज सर्विस भी अवेलेबल है। पैसे देकर लोग इस मड को अपनी बॉडी पर रब कराकर पूरा लुत्फ उठाते हैं। दरअसल ये एक वॉल्केनिक क्रेटर है जो वॉल्केनिक मड से भरा रहता है और ये मड सल्फर और दूसरे मिनरल से भरपूर है। इसमें नहाने और इस मड को बॉडी पर रब करने से स्किन के डेड टिश्यूज साफ हो जाते हैं और स्किन बिल्कुल नई जैसी हो जाती है। इसी वजह से दूर दूर से टूरिस्ट इस पूल में बाथ लेने आते हैं। ये मड स्टिकी होती है, इसीलिए बाथ लेने के बाद लोग इस पूल के पास ही बनी नदी में नहाकर इस मड को अपनी बॉडी से साफ कर लेते हैं। ये पूरा एक्सपीरियंस काफी मजे से भरा होता है। आप भी यहाँ जाकर एंजॉय कर सकते हैं।